चीन का अगला धमाका रेलवे नहीं, रिवॉल्यूशन होगा। चीन में बन रहा है चोंगचिंग ईस्ट रेलवे स्टेशन, एक ऐसा स्टेशन जो तैयार होते ही दुनिया का गेम चेंज कर देगा। ये कोई मामूली प्लेटफॉर्म नहीं, बल्कि ऐसा हाइपर मॉडर्न रेलवे हब जो इतने एडवांस फीचर्स से लैस होगा कि इंडिया के कई एयरपोर्ट्स भी पीछे छूट जाएं। स्टेशन में होगा AI बेस्ड ट्रैफिक कंट्रोल, स्मार्ट स्कैनिंग, मल्टी लेयर ट्रैक सिस्टम और ऐसे इंतजाम जो आज सिर्फ साइंस फिक्शन में दिखते हैं। यहाँ एक साथ दर्जनों बुलेट ट्रेनें चलेंगी, बिना भीड़, बिना लेट लतीफी, सीधा टेक्नोलॉजी से ट्यून। और सबसे दिलचस्प बात, ये स्टेशन एक शहर जैसा होगा जहां आप ट्रैवल से पहले शॉपिंग, डाइनिंग एंड डिजिटल सर्विसेज का मजा ले सकोगे। तो याद रखना, जब ये स्टेशन तैयार होगा, ट्रेन पकड़ना नहीं, फ्यूचर में एंटर करना होगा।